अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप लोग? सब खैरियत से हैं? तो जी अभी मैं दोपहर के खाने के बाद अपने छोटे से गार्डन में बैठ के क्यूट से गार्डन में चाय पी रही हूँ। दोपहर को चाय जो है वो मुझे पीना बहुत अच्छा लगता है, शाम को भी और दोपहर को भी आफ्टर लंच। तो वेदर जो है वो बड़ा प्यारा है, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा वेदर है। और ये है मेरा छोटे से क्यूट से गार्डन का इस वक्त मेरे टी कप के सामने का व्यू। और ये जो मैं वॉक पे जाती हूँ तो रोज़ कुछ ना कुछ फ्रेश फ्लावर्स, जो भी वाइल्ड फ्लावर्स वगैरह होते हैं वो मैं तोड़ के ले आती हूँ और इस सेरेमिक जग के अंदर जो है इनको लगा देती हूँ, जो कि मेरे गार्डन में रखा है। सॉरी, ये जो ऊपर से आवाज़ आ रही है, ऊपर से प्लेन गुजर रहा है, इसको इग्नोर करें। तो जी पीछे जो पिंक कलर के आपको नज़र आ रही है वो मेरे हार्डिंजियास हैं, जो कि अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा ब्लूम कर रहे हैं अभी। और ये देखिए जी, मैं आपको करीब से दिखाती हूँ कि कितने अच्छे ब्लूम कर रहे हैं। ये देखें, लुकिंग सो क्यूट एंड प्रिटी माशाल्लाह। अच्छा, ये वही फ्लावर्स हैं जो कि तकरीबन 3 मंथ्स के लिए इसका एक बंच जो है वो ब्लूम करता है और इसके शेड्स डिफरेंट चेंज करता रहता है। जैसे ये वाला जो, इसमें बहुत सारे कलर्स हैं। जो मेरे पास कलर है ये बेसिकली इसका कलर तो पिंक है, बट ये जब स्टार्टिंग में ब्लूम करता है तो ग्रीन कलर का होता है, पैरेट से ग्रीन कलर का फूल। उसके बाद ये पहले ऑफ वाइट सा होता है, फिर पैरेट ग्रीन होता है, उसके बाद फिर पिंक एंड लास्ट में फिर पर्पल होता है, ब्लू होता है, फिर पर्पल होता है और लास्ट में मरून कलर हो जाता है इसका। तो ये इसके डिफरेंट शेड्स हैं जो ये चेंज करता है। तो जनाब जी ये जो वीडियो है इसमें भी आप जो हैं वो देखेंगे मेरे ईद के कुछ क्लिप्स। इस दफ़ा ये बात मैं आपसे इसलिए कर रही हूँ कि मैं इस दफ़ा जो है वो प्रॉपर कोई भी ईद की वीडियो नहीं बना सकी हूँ। मुझे टाइम ही नहीं मिला, क्योंकि ईद वाले दिन मैं इतनी बिज़ी थी जिसकी कोई इंतहा नहीं, कि मुझे बिल्कुल भी फुर्सत नहीं मिली। और ईद जो है वो हमारी तरफ ही थी इस दफ़ा, और माशाल्लाह से बहुत रौनक थी, बारबेक्यू था, बट मुझे जो है वो बिल्कुल भी जो है टाइम नहीं मिला। लेकिन फिर भी कुछ क्लिप्स हैं जो मैंने बनाए हैं, वो मैं आगे आपके साथ शेयर करती हूँ। और नेक्स्ट डे जो है वो मेरे हस्बैंड की कज़न है, उनकी तरफ हम गए थे ईस्ट लंदन, वहाँ पे डिनर वगैरह किया और फिर रात को उनके घर में बोन फायर था। बहुत ज़बरदस्त मज़ेदार टाइम गुजरा, बहुत मज़ा आया, सारी फैमिली थी, बहुत इन्जॉय किया। बट ऑब्वियसली फैमिली की साथ जो है मैं उस तरह वीडियोस को कंफर्टेबल नहीं होती हूँ शेयर करने के लिए। तो छोटे मोटे क्लिप्स हैं जो मैंने बनाए, तो वो आपके साथ मैं शेयर करती हूँ। देखिए, चल के मिल के साथ साथ हम देखते हैं और मुझे बताइएगा ज़रूर कि आपको कैसा लगा। अच्छा, मैंने कुछ क्लिप्स, अभी मैंने टेबल सेटिंग की नहीं थी, टेबल सेटिंग सिर्फ मैंने बर्तन वगैरह निकाल के रखे थे, एक आध डिश बनी थी वो रखी थी, तो वो मैंने थोड़ा सा क्लिप बना लिए थे, वो इसके साथ मैं आपके इस वीडियो में शेयर कर दूँगी। जब पूरी प्रॉपर टेबल सेट होगी उस वक्त मुझे टाइम ही नहीं मिला बनाने का। तो जी ये मौसम बड़ा अच्छा है, हवा चल रही है अल्हम्दुलिल्लाह, इस दफ़ा बहुत अच्छी है वेदर है, अभी तक गर्मी शर्मी कोई है नहीं ऐसी। इवन शाम को हमें हल्का जंपर, लाइट स्वेटर्स, समर स्वेटर्स या फिर शॉल्स वगैरह लेनी पड़ती हैं। तो ये है वेदर। तो जल्दी जल्दी इससे पहले कि मेरी चाय बिल्कुल ठंडी हो जाए, चाय को एंजॉय करते हैं और साथ साथ मिलके देखते हैं कुछ क्लिप्स और छोटी सी वीडियो। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप लोग? सब खैरियत से हैं? तो जी आज जो है हमारे घर में बारबेक्यू है और ये बारबेक्यू की जो हैं वो तैयारियां जो हैं वो शुरू हो गई हैं। और आज जो है वो ईद है और ईद पे हमने बारबेक्यू रखा हुआ है, और लेकिन अभी जो है इंतज़ामात तकरीबन हो गए हैं, और लेकिन जो अभी गेस्ट हमारे नहीं आए, इसीलिए ये आपको कोयले जलते हुए नज़र नहीं आ रहे। तो ये जनाब कुछ गार्डन की कुछ ऐसी शक्ल है, और बाकी सारी चीज़ें तो अभी फ्रिज में ही पड़ी हैं, लेकिन कुछ चीज़ें जो हैं वो रख दी हैं। जो कॉर्न्स हैं वो बहुत अच्छी लगती हैं मुझे, तो ये कुछ थोड़ा बहुत जो है अभी मैंने अंदर ही रखी हुई है, बाहर नहीं रखी, क्योंकि बाहर अभी जब सब आएंगे तो फिर ही। तो ये कुछ थोड़ी बहुत अभी टेबल जो है वो सेट की है, लेकिन अभी इसमें सब खाली बर्तन पड़े हुए हैं, अभी डिशेस इसमें नहीं आई। तो जब आएंगी तो फिर मैं कोशिश करूँगी दिखाने की, लेकिन एकदम जो है वो बहुत जल्दी हो जाती है,
और सब ज़ाहिर है एकदम स्टार्ट कर देते हैं, तो फिर वो जो है ना, वैसे भी जब घर में हो ना तो इतना बिज़ी होता है बंदा कि कोई वीडियो वगैरह शेयर नहीं कर सकता। तो मैं इसीलिए जो है वो कभी भी दावतों की और उसकी जो है ना वो मैं नहीं कर सकती, क्योंकि यहाँ पे हमारे बहुत काम होता है और हम लोग बहुत बिज़ी होते हैं, तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो रह जाती हैं। तो एनीवे कोशिश करूँगी मैं कि अगर हो सका तो ज़रूर कुछ शेयर कर दूँगी। तो फ़िलहाल जो है शुक्र है आज बारिश भी हो गई थी, तो लेकिन अभी शुक्र है वेदर अच्छा हो गया, क्योंकि बारबेक्यू की है। मैंने फ्रूट पंच बनाया है रोज़ पेटल्स के साथ और फ्रूट्स के साथ डिफरेंट, और साथ बीच में जो है वो कुछ सोडा ड्रिंक्स हैं 3-4 किस्म के, उनको मिक्स करके, और साथ जनाब हमारा रूह अफ़ज़ा भी है। तो ये बहुत ही मज़े का, और इसमें फ्रेश फ्रूट्स हैं, मिंट है, लेमन है, स्ट्रॉबेरीज़ हैं, पीच है, थोड़ा सा वाटरमेलन है, काफ़ी कुछ है, बड़े मज़े का। तो जनाब ये अभी मैंने बना के इधर किचन में रख दिया है, लेकिन अभी जब सर्व होगा तो मैं आपको दिखाऊंगी। इसमें मैंने बर्फ़ भी डाल दी। ये हमारी देसी चाय कोयलों के ऊपर बारबेक्यू स्टैंड के ऊपर ही हमने रख दी थी, और ये जो है ना ये अब तैयार हो गई है मिक्स टी देसी जनाब। और ये जो बस मैं आपको दिखा रही हूँ, ये यहाँ पे ऐसे वेडिंग बसेस होती हैं, तो ये रेड कलर की उसके ऊपर लिखा हुआ भी है। देखिए मैं जूम करके आपको दिखाती हूँ, वेडिंग स्पेशल क्लासिक बस हायर फ्रॉम timebus.co.uk। तो ये देखें जी, क्यूट सी है, इसमें पीछे रिबन भी बंधा हुआ है, आगे में भी, सामने भी शायद हो, तो समझे जी इसमें बारात जाती है। ये वाली बस पुराने स्टाइल की है, असल में ये विंटेज पुरानी बस है, जो कि इन्होंने उसको वेडिंग बस बना दिया। वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप लोग? सब खैरियत से हैं? तो जी आज ईद का दूसरा दिन है। पहले दिन जो है वो ईद हमारी तरफ थी, और मैंने जो है वो प्रॉपर व्लॉग नहीं बना सकी बिकॉज मैं बहुत बिज़ी थी, और जो है थोड़े बहुत क्लिप्स हैं जो मैं इसी वीडियो में आपके साथ शेयर करूँगी। और ये जो है इधर हम ईस्ट लंदन में अगेन दोबारा इधर आए स्पाइस खजाना में बुफे का डिनर करने। हम अंदर चलते हैं और ट्राई करते हैं, देखते हैं कि क्या क्या कुछ है। ये है फिश पकौड़ा और चिकन लेग्स, अच्छा चिकन रोस्ट। वहाँ पे हैं मेरे ख्याल से स्टार्टर्स। यस, पापड़ी चाट बहुत अच्छी है इनकी, पिछली दफ़ा भी जो है ना ट्राई की थी, बहुत अच्छी थी। ओके चलें जी, सबसे पहले हम चाट ट्राई करते हैं, पापड़ी चाट, जो कि बहुत मज़े की है। इसका डेफिनेटली पता है मुझे कि ये मज़े की है, इसलिए मैं थोड़ी सी ज़्यादा डालूँगी। फिश पकौड़ा, chicken leg. I don't want.
कबाब बिल्कुल पसंद नहीं है, तो इसलिए सीख कबाब नहीं लेने। नो, दीज आर ऑल्सो सीख कबाब। फ्रेंच फ्राइज नो। ये है जी चाउमीन, थोड़ी सी ये भी ले लेते हैं, थोड़ी सी नहीं, थोड़ी ज़्यादा ही डल गई। चिकन नूडल्स, ये मेरी चटनी बहुत मज़े की है, ये मैंने डाली है इसके ऊपर। अच्छा, थैंक यू सो मच, मुझे भी बहुत। ये है जनाब तड़का दाल, और ये है कुछ गोश्त का सालन है। ये है कड़ी, पकौड़ा कड़ी। ये है चिकन बिरयानी, चिकन पुलाव, चिकन बिरयानी, दोबारा अगेन वाइट राइस, स्वीट राइस जर्दा, आई लव इट, चिकन करी एंड लैम करी। ये है आई थिंक चिली चिकन, या चिली चिकन, लैम निहारी, लैम पाया, पूरी, चना एंड हलवा। ये हैं जनाब सारी, और यहाँ पे हैं सॉसेस। तो अब चल के अपनी लेते हैं हम प्लेट। दूसरी साइड पे जो है वो सैलड बार और स्वीट डिशेस भी हैं। तो जी अपनी प्लेट लेते हैं और उसमें कुछ डालते हैं। अच्छा, पकौड़ा कड़ी डालते हैं जनाब। पकौड़ा कड़ी, pulao. I'll try pulao. Just rice. यहाँ पे हो रही। ये हैं डिज़र्ट सारे, यहाँ पे वो आगे तक डिज़र्ट्स लगे हैं। हम जो है खाना खा के बस निकल रहे हैं बाहर। हेलो हेलो बस अब हम हेलो हेलो साइना। और आज जो है हम इधर बोन फायर कर रहे हैं। वापसी पे हम आए हैं, मेरे हस्बैंड की कज़न आई ये रहती हैं इधर ईस्ट लंदन में, तो खाना खाने के बाद हम इधर आए हैं और अब हम इधर कर रहे हैं बोन फायर। आग को भी लगा रहे हैं, जला रहे हैं। तो देखते हैं, लकड़ी को काट रहे हैं। पीछे गार्डन में कुछ लकड़ी पड़ी हुई है क्योंकि ये गार्डन अभी बन रहा है, तो अभी जो है ना ये बन रहा है गार्डन, तो काफ़ी ज़्यादा अभी ऐसे पड़ा हुआ है। तो लकड़ी जो है ना पड़ी हुई है जिसको काट रहे हैं ये अभी जो है ना बहुत ज़्यादा हमने डाला है। और ये देखिए धुआं जी कितनी ऊपर तक जा रहा है धुआं। ओ माय गॉड जी। यहाँ पे दो जो हैं ये डिफरेंट कलर के शूज़ लेकर जो है वो कह रहा है मेरा नेफ्यू कि ये वो सऊदी अरब से लेकर आया और ये एक ही डिज़ाइन के दो शूज़ हैं और ये प्रॉपर एक कहता है वो उन्होंने पेयर इसी तरह रखा हुआ था। एक डिफरेंट कैटवॉक करके दिखाता हूँ। दिखाओ हमारा है, दिखाओ। ठीक है, ओके।
Making the bonfire even stronger. Oh God. इसके अंदर थोड़ा सा भी हम ऑयल डाल रहे हैं ताकि ये तेज हो जाए आग। बीच में कुछ बुझ जाती है फिर जलाते हैं इसको। आज ये देखें, आज कितना फुल मून जो है वो निकला हुआ है, बिल्कुल फुल मून जो है ना, बहुत प्यारा लग रहा है। असल में तो ये इतना खूबसूरत लग रहा है लेकिन कैमरे में वैसे नहीं आ रहा। को हमने इधर स्टे किया था, बड़ा ज़बरदस्त बोनफायर का मज़ा है। और ये सुबह सुबह जो है नाश्ता तैयार हुआ है जनाब। ये है चने और ये है ये पता नहीं नौशो ये क्या है, हलीम। ये है हलीम और ये है अंडे चने और ये है नान और लस्सी अभी बन रही है। तो हम करने लगे हैं अभी देसी स्टाइल का पूरा टिपिकल पाकिस्तानी नाश्ता।